ਪਕੜੀ ਆ ਸੋਣੀ ਇਹ ਵੱਲ ਸਾਹਿਬ ਚੋਂ ਅੱਗੇ ਸੋਣੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਰਾਸਤ ਦੀ ਲੱਭੀ ਹੈ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸੋਣੇ ਬਕਰਵਾ ਲੈਣ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਚ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਕੋਣਾ ਸੋਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਕੋਣਾ ਜਿਸਾ ਕਤਲ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਰਜ਼ਨਾਮਾ ਕਰਾਉਣੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਾਮਲਾਤ ਵਿੱਚ ਜੀ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਵਾਉਣੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦੇਣੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦੇਣੇ ਹੁਣ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਬਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਜਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਣੀ ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਥੋੜੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਕਿ ਯਾ ਨਾ ਵੇ ਕੇ ਮਾਰਾ ਲੋਕ ਯਾ ਗੱਲ ਕੇ ਗੋਜਰੀ ਨਾ ਛੋੜ ਗਏ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਂ ਆਪਣੇ ਮਸਲੇ ਰਵਾਇਤ ਨੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਾਈ ਛੋੜੋ ਸੋਣੀ ਜੇ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿਆਹ ਹੋਣੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣੇ ਨੇ ਕਹਿ ਕੇ ਸਾਂ ਰਸਮਾਂ ਕਰਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਹਨ ਵੀ ਤੈਨਾਂ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਰਿਫਿਊਜੀ ਆ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਉਸ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਜੀ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਥੇ ਨੇ ਬਸਨੇ ਕਰ ਠੀਕ ਛੱਪੜ ਬਣਾਇਆ ਚੌਂਪੜੀ ਸੀ ਆਖਣੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਐਚੂਲਾ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਪਿਓਰ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਇਹਨਾਂ ਲਿੰਬੇ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਸ਼ ਹੋਣਾ ਲਿੰਬੇ ਆ ਸਾਰਾ ਅਤੇ ਇਹ ਉੱਪਰ ਕਾਣਿਆਂ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਿਜ਼ਵੀ ਲਿਖਾਣੇ ਉਹ ਜੀ ਜੀ ਇਸ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਇਸ ਨਹੀਂ ਵਜ੍ਹਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਠੀਕ ਹੋ ਸੋ ਮੈਂ ਜਨੇਰ ਗਫੂਰ ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਗੜਿਆਠੀਏ ਦਸਿਆਲ ਬੰਗਲੀਲਾ ਨੇ ਮੁਕਾਮ ਪਰ ਡੇਰਾ ਨੰਬਰਦਾਰਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਮਨੀਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਬਕਰਵਾ ਲੈਣੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਬਕਰਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰ ਹੈ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੈਂ ਵੀ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰੀ ਛੋੜਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਜੁਲੇ ਹਾਂ ਪਰ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਰਾ ਉਹ ਹੀ ਆਪਣੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹ ਹੀ ਪਾਸ ਅੱਛਾ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਉਜਾਗਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਗੁਜਰ ਬੱਕਰਵਾਲ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਅਸਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਪੁੰਛ ਕਾਲਾ ਬਣ ਲਿਆ ਸਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹਿਜਰਤ ਕਰਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਇਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਜਿਤਨੀ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ ਗੁਜਰ ਬੱਕਰਵਾਲ ਉਹ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਕਰਨੀ ਸੀ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣੇ ਸਨ ਕੋਈ ਖਾਰੀਆਂ ਕੋਈ ਗੁਜਰਾਤ ਕੋਈ ਮੀਰਪੁਰ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਾਲ ਵਾਸਤੇ ਲੱਭਣੀ ਸੀ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣੇ ਸਨ ਜੀ ਫਿਰ ਚੱਲਣਾ ਫਿਰਨਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਗਰਮੀਆਂ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਸਾਂ ਗਿਲਗਿਤ ਤੋਂ ਵਾਪਸੀ ਜਨਾਬ ਮਸਜਿਦ ਲਾਉਣੀ ਸੀ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣਾ ਸਾਂ ਜ਼ਰੀਆ ਮਾਸ਼ ਮਾਲ ਬੱਕਰੀ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਸੀ ਅਸਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਹ ਮੌਲਾਨਾ ਲਾਲ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਉਹ ਜਿਸ ਵਕਤ ਗਏ 1977 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੋ ਗੇਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੁਸਫਰਾਬਾਦ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਈਆਂ ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਸ਼ਫਕਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਔਰ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਫਿਰ ਵਾਪਸੀ ਜਦੋਂ ਆਏ ਵਾਪਸ ਰਾਵਲਾ ਕੋਟ ਤੋਂ ਉਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਸਾਤਤ ਨਾਲ ਘਰੋਂ ਵਾਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜਿਹਨੇ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨੇ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸ ਤੋਂ ਫਿਰ ਪਲਚੋਲ ਰੈੜੀ ਗਡਾਰੀ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਮਾਸਟਰ ਅਮੀਤ ਸਾਹਿਬ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਅਸਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਪਹਿਲੀ ਦੂਸਰੀ ਦੋਵਾਂ ਨਾਲ ਇਕੱਠਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮੁਗਲਾਬਾਦ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਤੀਸਰੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਆਲੀਸ਼ਾਨ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦ ਦੋ ਲੜਕੇ ਹੋਰ ਸਨ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਾਂ ਤਰੇ ਸਾਂ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਸਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਦਾ ਉਹ ਇਸ ਸਾਰੀ ਖਾਨਦਾਨ ਨੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਨ ਗੁਜਰ ਬੱਕਰਵਾਲ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕੋਈ ਗੁਜਰਾਤ ਹੈ ਜਾਂ ਖਾਰੀਆਂ ਹੈ ਪਿੰਡੀ ਹੈ ਮੁਸਫਰਾਬਾਦ ਹੈ ਇਸ ਗੁਜਰ ਬੱਕਰਵਾਲ ਨਾਲ ਤਲਕ ਲੱਗਣ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਉਹ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਨ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਟੋਕਣ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸੋਹਣੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਬੱਕਰਵਾਲ ਲੈਣ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹੀ ਕੋਣਾ ਸੋਹਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹੀ ਕੋਣਾ ਔਰ ਅੱਗੇ ਖੜਪਿਆਂ 'ਚ ਕਾਫੀ ਖੜਪਿਆਂ 'ਚ ਆਉਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲ ਬੈਸ ਕੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰਨੇ ਸਾਰਾ ਕਿਉਂਕਿ ਥਾਣੇ ਨਾਲ ਕਚਹਿਰੀ ਨਾਲ ਕਲਚਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸਾਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਬਾਹਮੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਏ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ
ते अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब ने 13 कतलों का फैसला उन्होंने किया उन्होंने अपनी जिंदगी में 8 कतलों तक मैं भी फैसला कर चुके हूँ ठीक है। बड़ी मशहूर गल है इतने तुमने नज़दीक एक आकड़े रहना बशीर नामी उसने बच्चे ने वजीर नज़ीर शबीर जी बिल्कुल उन्होंने पर कत्ल हो गया सी। सब तो पहला फैसला भी उन्होंने किया सही है ठीक है जी। पिंडी ना बंदा सी जो कत्ल होया सी वो फैसला किया था असर ऐसा करने कि जिसने कत्ल या किसी चीज़ ना रजीनामा कराने ना किसी भी मामलात में असर उन्होंने रिश्तेदारी लाजमी करवाने आपस में रिश्ता देने हाँ अच्छा। रिश्ता देने तो फिर इस तरह आना कि कुदरत खत्म हो जानी है जी वो दुश्मनी जी जो उ गए तो चार उन्होंने डिमांड जो है चार रिश्ते 20 लाख रुपया उन्होंने डिमांड की हाँ उस फैसले जनाब साहबजादा सलीम चिश्ती साहब सफराबाद ने अल्लाह ताला उन्होंने गरीब के रहमत करें उन फोत हो गए पिछले दिन कोई 7-8 दिन हुए वह भी मौजूद सन उन्होंने बड़ी हेल्प की अल गर्ज के 8 लाख रुपये पर उस फैसला होया 8 लाख रुपया उन्होंने देना थे दो रिश्ते तो जल मैं वापस आया तो नवे नवे नंबरदार बनते अस तो उस माई ने कहा कि मेरे को सिर्फ 4 बकरिया ने पूरी ना उतर सकने अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ना सदका और बरादरी ना मैं चंदा किया चंदा करके 8 लाख रुपया दिता सही है जबरदस्त ठीक है। सब दू पहला मेरा फैसला ये ठीक है इस वास्ते दसिया कि मेरा स्टार्ट कितों होया ठीक है। फिर उस तो बाद चलते चलते फिर बहुत सारे मामला जिंदगी में आने रहे चलने रहे सियासी तौर पर मैं वस्तगी पीपल्स पार्टी ना रखी पहले पीपल्स पार्टी में मैं एज ए पी आर ओ भी रहा तुम पता इस चीज़ का बिल्कुल पता चौहे मजीद साहब न मैं 1990 में गया उन्होंने बड़ी अच्छा वक्त गुजरिया बड़ा अच्छा वक्त गुजरिया मगर हूँ चला गया मैं पीटीआई में पीटीआई जॉइन कर रहे सही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह के असन तुसा की भी पता है कि वोट ने लिहाज में बड़ा इताद होना जी असा जिधर फैसला करने सारे गठे चल रहे हैं इसे करने इस दफा अल्लाह ताला ने करम नवाजी नाल क्योंकि जिथे जिथे बंदे रहने जिथे सैटल ने उस हिसाब ना सियासत भी चल रहे हैं यही कि मैं हूँ पीटीआई में तो फिर डडियाल वाले भी उत्थे चल सकना गुजरात वाले भी उत्थे चल सकना इस तरह नहीं है जिथे जिथे उन्होंने कोई सैटिंग होनी है और दो लड़के इस दफा साढ़े कौंसलर मुंतखब हो गए बलदियाती इलेक्शन और दो पीपल्स पार्टी की टिकट पर आए इस तरह ना सड़ा पहले तो वो सिस्टम फिर आखिर चलना फिर बच्चे पढ़ने लगे पे पढ़ने लोगों शोर आ गया फिर हूँ जगह ले गए मकान बना लिया अक्सरियत नाल जी ठीक है जी जगह ले गए अक्सरियत नाल आबाद हो गए जगह बच्चे असा इतने रहने बैस बरादरी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा ही करम है बड़ी अल्लाह ताला ने इज्जत दी है और इस बरादरी ने असें बड़ी इज्जत दी है सही है। तो जिथे रहना उत बंदे ने चंगे बंदे मामला तो होने रहने मगर गल है कि असें ज्यादातर अक्सरियत जी है ना असें बहुत इज्जत दी है जिस तरह कोई इंतजार नहीं अस उन्होंने भी मशहूर हो जिथे जिथे भी साढ़े लोग रहने अच्छे सैटल ने हूँ इटली बच्चे साढ़े मुड़े कोई तकरीबन 15-16 मुड़े जो एडजस्ट हुए इटली जी इटली तो हूँ असर कोई मुड़े वापस आए कोई तकरीबन 6-7 साल 8 साल बाद कोई कल 2 लड़के वापस आए जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह के सैटल ने मौलाना लाल सिंह साहब फ्रांस कारोबार किया अपना हूँ जनाब मंद रिटायर हो गए वापस आ गए 2 लड़के उन्होंने मंगाए उन्होंने कारोबार सामभिया तो वह सुहावे मुकाम ने उन्होंने इस्लामाबाद में प्लाजे ने गुजर खान जी हूँ सिटी बन रही है उत्थे सब तो पहली बिल्डिंग उन्होंने है जी इस मलिक रियाज ने आयर की है उस किराए पर दी है तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने लख लख शुक्र है कि अस हूँ काफ़ी सैटल है तुम्हें पता मैं मुलाजमत करना तुम ना नहीं हाँ जी मैं जी, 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 जी,
ਤੇ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਵਾਕਫ ਹੋ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਅਫਸਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਜਿਤਨੇ ਮਾੜੇ ਸੰਗੀ ਦੋਸਤ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਤੁਸਾਂ ਸਮੇਤ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਤੇ ਇਸ ਨਾਲ ਮਹਿਵਰ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਨੇ ਮੇਰੀ ਵਾਲਦਾ ਨੇ ਦੁਆ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਨੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਚਲਾ ਕਿ ਕਾਜ਼ੀ ਖਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਸਖ਼ਤ ਐਸ ਟੀ ਓ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਅੱਛੀ ਕੋਈ ਖਾਸੀ ਕੋਈ ਤਲਖੀ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ ਲਾਈਨਮੈਨ ਸੀ ਉਸਕੀ ਉਹਨੇ ਮਾਰਿਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਲੂਸ ਕਢਾਇਆ ਸਾਰਾ ਉਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਫਿਰ ਅਫਸਰ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਕੈਂਸਰ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਦਰਖਾਸਤ ਫੇਂਕ ਛੁੱਟੀ ਆਖ ਲੱਗੇ ਬਈ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਸਾਢੇ ਨੌ ਮਹੀਨੇ ਜਨੈਦ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਗਿਆ ਡਿਪਟੀ ਮੈਂ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਉਹ ਦਿਨ ਦਾ ਇਹ ਦਿਨ ਇਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਤੋਂ ਬਹਿ ਸਕਣਾ ਵਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਚਾਰ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਪੰਜ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਪੰਜ ਸਾਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੋਈ ਗਿਆ ਮਾਲਕ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇਤਨੀ ਲੰਮੀ ਛੁੱਟੀ ਲੱਭ ਗਈ ਜੀ ਜਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਕੋਈ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਅੱਛੇ ਸੰਗੀ ਸਾਥੀ ਨੇ ਮੈਂ ਇਸੇ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਵਸਾਦਤ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਨਾਇਕ ਫੋਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕੇ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਅੱਛੀ ਜਿੰਨਾ ਤਰਬੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਅੱਜ ਤੁਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਉਹ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਨੇ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਇਹ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਵੀ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਿਸ਼ਨ ਕੀ ਖੈਰ ਤੁਸਾਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖਿਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਇਸ ਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਿਆ ਆਮੀਨ ਅਸਾਂ ਜੀ ਵੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕਾਮਯਾਬ ਕੀਤਾ ਆਮੀਨ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਗਿਆ ਉਹ ਖਚਰਾ ਰੱਖਣੇ ਨਾਲ ਘੋੜੇ ਰੱਖਣੇ ਜੀ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਹੁਣ ਉਹ ਘੋੜੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੱਝਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਗਵਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਹੋਰ ਬੜੇ ਸਿਸਟਮ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚ ਤਾਲੀਮ ਦਾ ਰੁਝਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਜ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਬੜਾ ਕਰਮ ਹੈ ਇਸਲਾਮਗੜ੍ਹ ਮੌਲਾਨਾ ਇਕਬਾਲ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇਸ ਵਕਤ ਇਸੇ ਜਿਤਨੀਆਂ ਮਿਲਾਦਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮਗੜ੍ਹ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਤ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੋਣੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇਸਾਕ ਸਾਕੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਲਈ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਗਾਲਬਨ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਗਰ 300-400 ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਫੀ ਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਮੌਲਾਨਾ ਇਸਾਕ ਸਾਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਦਰਸੇ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਲਈ ਤਾਂ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੁਨਿਆਦ ਤਾਲੀਮ ਨੇ ਅਗਰ ਰੱਖੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਬਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚ ਮੌਲਾਨਾ ਲਾਲ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਲੀਫਾ ਬਸ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਦੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜਾ ਰੋਲ ਹੈ ਇਸ ਬਰਾਦਰੀ 'ਚ ਚੌਧਰੀ ਯੂਨਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਖੱਡਾ ਬੋਰ ਤੋਂ ਚੌਧਰੀ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਖਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਚੌਧਰੀ ਸਾਦਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰਾਵਲ ਪਿੰਡੀ ਤੋਂ ਇਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਜਿਹਨਾਂ ਇਸ ਬਰਾਦਰੀ ਕੇ ਮੁਤਹਿਦ ਰੱਖਣੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਕਰਦਾ ਕਿ ਚੌਧਰੀ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੌਂਸਲਰ ਮੁੰਤਖਬ ਹੋਏ 3-4 ਦਫ਼ਾ ਹੋ ਚੌਧਰੀ ਲਖਿਆ ਸਾਹਿਬ ਮਰਹੂਮ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਨਤ ਨਸੀਬ ਕਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਬਰਾਦਰੀ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਚੌਧਰੀ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਲਖਿਆ ਸਾਹਿਬ ਵਕੀਲ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬੜੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਹੈਲਪ ਦੇਣੇ ਬੜੇ ਮਾਮਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਕਚਹਿਰੀ ਮਾਮਲਾਤ ਚਲੇ ਜਾਣੇ ਉਹ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਰਨੇ ਸੂਫੀ ਅਕਰਮ ਸਾਹਿਬ ਸਨ ਬੜੇ ਕੁਸ਼ਾਦਾ ਦਿਲ ਔਰ ਬੜੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਆਦਮੀ ਸਨ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬਰਾਦਰੀ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਮੁਕੱਦਮ ਗਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਬਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚ ਕਲੀਦੀ ਫਿਰ ਜਨੈਦ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸਨ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰੂਹਾਨੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬਾਜੀ ਅਲਫਦੀਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਰੈਸ਼ਰੀਫ
उन्होंने जितने भी साहबजादे वो भी कितने जिथे बरादरी विच कोई मामलात हो जाए उस पेश नजर अपने खुद चल गया आ जाए आ गया तो रजीनामा कर इतने मेरे कई घर कई दफा आ गया इतने महफल हो उन्होंने रजीनामे कराए असर ने बड़ाली शरीफ तो मियाँ गुलाम कासम साहब जी बड़ी शख्सियत सन बड़े कम किए उन्हें बरादरी ने मामले नाल एक दफा बंदे को माड़े को भेजे तो जनाब मत मैं समझे कि उनकी टरकाया तो उन्होंने जनाब भेजा जी तो वो कोई उन्होंने मामला सर मैं उन्होंने अपनी जगह फोन किया जी तो मैं क्या जनाब ये सही इन्होंने काम करना अच्छा तो मिगे आने मनीर जो मेरे पर यकीन नहीं आना कि मैं सही आख्या या गलत आख्या मैं सच्ची गल है कि मैं उन्होंने शर्मिंदा होया तो मैं उन्होंने सतमें दिन ओके करके काम दिता लेकिन बड़ा मुश्किल काम से अच्छा बंदा बाजियाब कराना सी तो मुसफराबाद तो कराना सी हाँ जी ठीक है उन्होंने साहबजादे अब्दुल हमीद साहब हाफज अब्दुल रहमान साहब बड़ा बड़ा जनाब मत अपने मामलात के छोड़ के भी वो बरादरी ने कोई अगर मामलात हो जाए तो पहुँच जाने वो मेरे नाल यानी कि इन लोगों ने जिन्होंने मैं ना लिया ये लोग बहुत मेरे नाल तावड़ कर रहे जी फिर मैं अगर भुल जाऊँ तो ये भी अच्छी गल नहीं है असने कारी तालब साहब मौलाना लाल सिंह साहब ने छोटे भाई अजकल वो बहुत बीमार ने उन्होंने बड़ा बड़ा उन्होंने वर्क है इस मामले में चौधरी नज़ीर चौहान साहब ने यानी कि बेशुमार बंदे एक ये नहीं कि यार इसने विच मेरा ही रोल है ये बहुत सारे संगी साथी हैं सा। बहुत सारे लोगों ने मेहनत है जी जी तो मैं आना में सब मेरे नज़रिए नाल सब तो बड़ी मेहनत अगर मौलाना लाल हुसैन साहब नहीं है जिस इस बरादरी ने अंदर वो किताबों ले गए वो कायदे ले गए वो तख्तियाँ ले गए वो उस वक्त सलेटा नहीं सी होनी तो वो उत्थे जा गया उस जगह में जिथे कोई चीज़ नहीं सी लभनी उत्थे वो सारा अपने खर्चे पर उन्होंने एक कम बुनियाद रखी अज हाफ़िज़े कुरान भी है आलम भी है नात खान भी है अफसर भी है मैं वज़ीर आज़म ने पी आर ओ तक पहुँचा तो मेरे ख्याल है उसने भी चलो मेरे माँ बाप तो अगर अलावा किसी ने मेहनत है तो जी जी हाँ इसनी वजह यह है कि मैं मौलाना बशीर मस्तफ़ी साहब अल्लाह ताला उनकी सेहत दे मीरपुर होने मैं उन्होंने मदरसे में पढ़ना सा कुरान पाक तो मैं खैर बहुत पहले पढ़िया मगर उनकी कुरान पाक में सुनाया ठीक है तो वो उत्थे फिर उन्होंने मेरा खलस रखा सी मौलाना शाह अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह क्योंकि मौलाना साहब दूसरे मसलक ना तलक रखने जे बैठे इन्हें मेहमान आए हैं जी मेहमान ने ये भाई सो कुछ आए हैं ये अब्बासपुर तो आए ना तो मैं जी दूसरी शादी की थी ना तो वो इन्हें भी चुकी थी अच्छा इन्हें चुकी थी ठीक है ठीक है ठीक है हाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे करीबी रिश्तेदार ने असों से चाह भी आई गई है तो वो जुनैद साहब कहना मैं दो शादी की एक चाचे और उन्होंने करो की एक दूसरी शादी वो फिर इन्होंने कजन मेरे का तो वो मौला तुसा जरा सवाल किया वो शाह अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने ना तखल्लुस है ये रिज़वी अच्छा तो खल मैं समझा जिस तरह बलादरी भी होना एक औखी होनी है जिस तरह बेंस राजपूत हाँ कुछ राजे ने गखड़ इस तरह सोनी कोई शायद नहीं उस तरह मेरा जरा ना तखल्लुस फायदा मैं खटाना लिखा क्योंकि मैं खटाना जी ना बहुत है मेरी जी खटाना खटाने गुजर असा ठीक है बाजी अलफजीन साहब भी खटाने गुजर ने ठीक हो मौलाना लाल सिंह साहब खटाने गुजर ने सही है मुझे नहीं कि बहुत सारे लोग ने तो मेरी जी दादी और उन्होंने गोद जी ना देदड़ों से मैं इस पास देदड़ बराती हूँ मैं बहुत ज्यादा करना कि मेरी दादी जी सन खरपेची नंबरदारी चल रही है ना दादी ने बचा दो मेरी दादी जी सन वो अलहमदुल्ला उनकी बड़िया सलाहित सन तो वह फिर जिसल कोई फैसला किसी दूर से मुकना वो मेरी दादी और जाने सन दो चार खड़पे जा पुछने सन उन्हें कि भाई ये किस तरह माई जी कर फैसला तो वह फिर दसने होने सन भाई ये इस तरह हाल है सियाने बंदे नहीं ਇਹ ਗੱਲ ਬਸ਼ੋ ਇਹ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਅਰਸੇ ਚੋਂ ਹਿਜਰਤ ਕੋਣੀ ਕੀਤੀ ਮਸਲ ਪੱਕੇ ਇਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਹੋ ਜਨੈਦ ਸਾਹਿਬ ਅਸਾਂ
इत्थे आया 79 79 इत्थे आया फिर एक साल असल जरा ना अद्धा टब्बर जरा गया उधर फिर ट्रैवल वास्ते 1980 तो बाद असल कोई बंदा नहीं गया। ठीक है, ये भाई शुआ जिस जगह असा बैठे हैं इसकी क्या आखने ये गलटियां दस्याल इसकी आखने ते इत्थे अल्लाह ताला जनरल सेब करे आजी सादा साहब वक्त उसले इस तरह से कोई लिख लाख रखा नहीं किया फिर थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम उन्होंने बचे नहीं साड़ी बनती अल्लाह करे वह भी हल हो गई है। ठीक है, इत्थे सारी बरादरी आई इत्थे बैठी फैसला किया तो वह भी साड़ा हल हो गया मगर ना मैं सदमा आया कि भाई उन्हें इतनी बड़ी साड़े नेकी की सी मगर ना उसने बारे उसने साड़ी ताजे जरा भी कोई नहीं हिस्से चली मगर चलो दुनियादारी उस हो गया तो कल आईंदा अल्लाह ताला उनके भी कोई साड़े ना जायफे कर तौफीक ना दे असें भी ना दे। ठीक है, हूँ अस चाह आई गई ठंडी होनी है लगी भी चाह पीना उस बाद फिर अस नंबरदार साहब अस मकान चेक करा सन अपने जिस पुराने होने सन लिंबे वे कल हूँ अस चाह ठंडी होनी है लगी भी पाया कि बकरवाला ने अस डेरे पर आए मनीर साहब नंबरदार उन्हें गल बात भी की है ए एक ना छप्पर बनाया चौंपड़ी सी आखने के इतने बिच इना चूल्हा भी बनाया प्योर मिट्टी ना सारे पास इना लिंबे है जिस फर्श होना लिंबे है सारा उपर काणिया ना बनाया इना फुल देसी माहौल होना जिसरा जिसलै डैम नहीं सी बनते आ उसलै असा ने घर जिस असा पराने रहने हो उत्थे भी तकरीबन तकरीबन माहौल इे जी होना सी किचना खास करी के पुत्र कदम अग नहीं लगी छपड़े की कदम नहीं लगी पढ़ले गाड़ी लगी सी। ठीक है जी हूँ अच्छो अगला एक और कमरा वै वह भी ना हूँ लिंबे है वह भी तुम चेक कराने क्या कमरा वै जो बाने से लगे हुए ये ताज़ा ताज़ा लिंबे है जो को जो चिक्कड़ जिसका होना वै वो अजय सुकया नहीं सही मिट्टी या सुकी नहीं ये भी तोड़ो तोड़ लिंबी छोड़ जाने उतरे कल भी लिख सो कि प्लस्तर कर सो क्या कर सो इस प्लस्तर कर सो। ठीक है एक और चीज भी बाने लिंबे भी होने मकान उसने दो फायदे ने गर्मियों में ठंडे रहने क्या सर्दियों में एक गर्म होने इतनी सर्दी नहीं लगनी ना नंबरदार साहब स अपने मसल रवायात ने हवाले बाई छोड़ो सोनी जो शादी ब्याह होने किस तरह होने क्या क्या रस्मां करने किस तरह होनी हाँ ये जनेह साहब वाले अच्छा सवाल किया शादी साड़ी जी है ना सब तो पहले जी रवाज से कि साड़ी बरात जा रही थी तो उसने कलमे का जिक्र करना होना जिन्हें बरात टूनियाँ लगी गई ना कलमे का जिक्र और उसने कलमे का जिक्र उसे आज भी वो मकबूजा कश्मीर ने अंदर जो सारे हैं ना बकरवाल जी उन्होंने यही कल्चर है जबरदस्त माशाल्लाह मगर फिर इस इलाके रह गया फिर इसने तौर तरीके का बदलना पै गया फिर इतने जनाब मंद टोल ज्यादा चल गया सिस्टम वो फिर टोल जरा असल खलीफा बशीर साहब और माड़े बुजुर्ग इन जिदा जिदा लोग मिल गए उसकी टोल भी खत्म किया। ठीक है, फिर टोल संभल कर छोड़ा किसी शादी पर टोल ना मारना जी ज्यादातर जो शादियां सारिया सुनत मुताबिक होनी माशाल्लाह। ठीक है, राती साढ़ा इकट्ठा होना सारी बरादरी सारी राती आनी है फिर राती खाना खादा फिर
जो दूर दराज ने लोकल होटल के रहने ना उन्होंने ऐसा जनाब बंद बिस्तरे हर चीज़ ना बंदोबस्त असर भी करना पड़ा जी और रहने उस तो अलावा फिर असर इतने जाहिर है जिस कल्चर च असर रहने जिन लोगों असर रहने उन्होंने भी बैर उठन हो गया जी फिर उन्होंने की असर एक वलीमे ना दिन मुकर्रा होना उस पर वलीमा करना उस ने खाना खाधा भाजी ने जरा दिता चला गया ऐसे सिस्टम है और शादी असा ज्यादातर असा अपने खानदान ने अंदर शादी करने जी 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 बच्चियां भी अपने खानदान ने अंदर करने तो कोई कदा को मारे कोई बता है कोई किस तरह जिस तरह साढ़े इतने बुढ़े आए सन उन्होंने तुसा ने रिश्तेदारी की अपने स्टार साहब ठीक है तो इस तरह का कोई कोई बच्चे निकल आवे तो उन्हों की गल है मगर असा उसकी भी अच्छा ना समझने हाँ जी ठीक है असा इस वेले तक सच्ची गल है कि सोशल बाइकाट है किते हैं मतलब ठीक है जिन्हें शादी बाहर की है सही बच्ची बाहर निकली है उसने सोशल बाइकाट कर सही है इस वास्ते फिर ऐ सिस्टम है सारा एक और गल बाई शुरू अगर मुनासिब समझने हो गए तुसा कुछ अर्सा पहले गल बाई सी जे सोने बुजुर्ग नंबरदार वाला जिन्हें रिसीव करा उन्हें उन्हें बड़ा मसन एक कहने उन्हें ना तहरीक चलाई सी शादी ने वाले ना जरा कोई रिश्वत ना कोई सिस्टम हो सी वो क्या सिस्टम हो सी सुना जब मुनासिब समझो गए चलो गल आ गई कर रहा तो बड़े सारे कोई लोग इस चीज की नाराजगी भी समझन तो कोई खुश भी हो सुन ये बहुत सारे लोग सर मैं बच पहले तुसा गल की है तो बहुत सारे लोगों ने ना तो तामन किया सिस्टम किया उन्होंने भी कोई लोग सन वो जितने सर ना वो कहना खड़पेज टाइप लोग वो पहले रिश्वत और पैसे मुकले सर फिर जाने सर किसी ने मैं बात की हल करना ठीक है तो अलहमदुल्ला अलहमदुल्ला मुझे इस चीज़ पर फख्र है कि मेरे वालिद साहब ने उस कल्चर की खत्म किया जी और जितने वो खड़पैच से उन्होंने सारे में गरीब खड़पैच भी मेरा वालिद हाँ जी और उसने उन्हें रिश्वत के खिलाफ चाहिए और फिर उन्होंने फिर उन्होंने पर परचे हुए बड़ा दूर निजाम चलिया CID परचा होया तो वो फिर अल्लाह दर्जात बलद करे पीर अल्लाह उदार अलाउद्दीन सिद्दीकी साहब उन्होंने थ्रू जाके खत्म होया बिल्कुल वो जनाब इतने हद तक यानी कि वो लगे गए सर पर अलहमदुल्ला वालिद साहब हाजी नंबरदार आलमगीर साहब जो ना इस मामले में कामयाब हुए अज अल्लाह ने फजल है असल जरा 400-500 खड़पेच है उन अलहमदुल्ला अलहमदुल्ला एक भी रिश्वत किरने वाला नहीं है माशाल्लाह माशाल्लाह ठीक है एक बंदा भी रिश्वत किरने वाला नहीं है जी जी और जड़ा भी गल करसी और हक और सच नहीं करसी ये बड़ा इतना बड़ा इनकलाब ले गए आए सर मेरे वालिद साहब और उनकी एजाज हासिल है जी जी कि उन्होंने रिश्वत का जरा ना गला कमा किया सही है हूँ चलो अपनी जबान के मुतालिक बारिश हो कि गुजरी अछनी है कौन अलहमदुल्ला गुजरी अछनी है मैं गुजरी तकरीरों भी करना रहा तो गुजरी बोलना भी हाँ मेरे तक गुजरी बोलने वाला वै मैं इंटरव्यू सारा गुजरी करा मगर ना मैं फिर तुसा की फिर नाल नाल ट्रांसलेशन करने की पड़ी सी एक और काम करने तुसा ने जेडे मेहमान है मेरा पासपोर्ट सु उन्हें मौका देने ओ उस ना थोड़ी गल बात करन गुजरी विच हां बड़ा एक सियासी घराना मैं जो दूसरी शादी की वो इन्होंने कजन कहना है इन्होंने फैमिली भी चुआ है अपने चौधरी अब्दुल अजीज साहब सबक वजीर कानून उन्होंने पांजी है उसने वजह उन्होंने वजह तो फिर इस रिश्तेदारी ने वजह तो इन्होंने तल्लुक हो गया इन्होंने जाना जाना हो गया इन्होंने फैमिली लाहौर सैटल है ठीक है अलहमदुल्ला अच्छी सैटल है उत्थे जी है ना गल मार्केट हो इन्हें नहीं है तो 70-80 घर जो उत्थे सैटल ने ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਗੁੱਜਰ ਬੱਕਰਵਾਲ ਜੀ ਕਬੀਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਬਾਓ ਅਜਦਾਦ ਇਹ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਛੋੜ ਗਏ ਇਹ ਮਾਲ ਸ਼ਾਲ ਵਾਲਾ ਸਿਸਟਮ ਤਾਲੀਮ ਵਾਲੇ ਤਰਫ ਚਲੇ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੁੜ ਕੇ ਜਨਾਬ ਮੰਦ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕਿ
असा भी तो इन्होंने फर्क है कि असा रिफ्यूजी है इंडिया तो उस कश्मीर तो इतने बसने करें ठीक है यानी कि इन तुमने हिजरत नहीं की ना जी हां की और पिछला नहीं पिछला नहीं जी जी हां जैसा हम गोजरी गल करने वाला गए हम गोजरी में गल कोई थोड़ा गोजरी भी हां तो ये मौलाना साहब जनाब साहब जरा है ना ये इनका अपना चैनल है और ये मेरा भतीजा भी है नायक फोर साहब का बच्चा है और नायक फोर साहब मेरा दोस्त है मेरा यानी कि मौसम भी है मेरा उनका बारे बारे में बड़ी यानी कि नेकी हर कदम पर सब तो बड़ी गल है कि जो सारे उसने अखलाक जो है ना जो उन्होंने नायक फोर साहब को हमने सिखाया हुआ है उन्होंने देख के उन्होंने बेस्ट आ रहा हम छोटा जैसा बेस्ट अल्लाह पैदा किया इस वास्ते ये आज हमारे को आ गए इनकी वसादत वाल चलो हमारी जी कोई गल है जी गल है ये भी उजागर हो जाएंगे मामले अपना तौर तरीके कार सारों दस्यो पहले ओके पंजाबी में गल करिए गल का मौका भी है भावे पंजाबी में करो गोजरी में करो एक ही गल है सिर्फ इस वास्ते ये थोड़ी गल करें कि या ना वह कि महाराज लोग यह गल के गोजरी ने छोड़ गए हम गोजरी कदे भी नहीं छोड़ सकता हमारी मादरी जबान है इस्लाम कदे भी नहीं छोड़ सकता जी जी ठीक है और कोशिश करा इसमें उजागर करेंगे और अपना जरा जरा भी जा तक देखे ना लाया मामला देखेगा वे उन्होंने मेरे तरफ ये पैगाम है कि तब भी किया कोई अपना चैनल चलाओ कोई गोजरी का चैनल चलाओ जिसके बच्चे हमारी जबान जी है ना या उजागर हुआ है हम जो बुढ़ा हो गया और मामला तो नहीं मुकता जी उन्होंने दरख्वास्त है बच्चों ना कि भाई चैनल चलाएं गोजरी के बच्चे जिस तरह इंडिया के बच्चे चलाएं लगावा लोग हम सुना लगा रोज हमें इस गोजरी ने उजागर करना चाहिए जी ठीक है मारो तलक हार बदल होना चाहिए मगर सब तो पहला अपना घर है फिर तो जागवा है सब तो पहला अपनी जबान है फिर दूसरा ही कोई इंग्लिश बोले या उर्दू बोले अच्छी गल है मगर ना सब तो पहला तो गल यह है कि अपनी जी मादरी जबान है इसलिए नहीं बोलना चाहिए मेरा एक वाक्य याद हो गया एक गुरु किसी जगह पढ़ने से चले गया था जिसका मदरसा ही पहुंचा उस हो कि उन्होंने के दाखिलो तो पूरा हो गया मुकामी जरा हमने रखना है जिन्होंने रोटी देनी है उन्ना दाखलो पूरा हो गया जितना ही हम बर्दाश्त कर सका हूँ गुजारिश नहीं है तो तम इस तरह करो कि बगैर अगर खाना तू दाखलो ले तो हम तो मड़ पढ़वागा तो वे कह लगा हूँ जागा बाहर मस्जिद का दरवाजा साइड पर बैस रहे थे वो तो लंघता एक माई आई उस माई ने पूछे कि चंगा घराना वो निको दिशा है किस घर तक बैठो है उसने अपनी दास्तान सुनाई कि इस तरह मदरसा में आए तो पढ़ने वास्ते तो खाना की तादाद पूरी हो चुकी है कि जिन्होंने वो खाना ऐस देगा तो हूँ मैंने जो दसिया कि अगर खानो अपनों खा सके तो पढ़ने वास्ते गुंजाइश है तो उस सोच में बैठो हाँ कि अल्लाह को ऐसी मदद कर दे खाना बंदोबस्त हो तो हूँ चलो पढ़ ले तो उस माई ने कहे तू बड़ा अच्छा घराना हो बच्चों लगा तो हूँ इस जगह कि कम काज करूँगा घर में तो मीना लभे दो रोटी एक बार सबर कर सका था एक तीना दे छुड़ा करूंगी एक वो खा लूंगी तो यह कबूल कर लिया तो चलो हूँ तीना उन्होंने कहा जी ठीक है एक रोटी काफ़ी है एक रोटी माई आप खाया कराए एक उस बच्चा ना दिया कराए बच्चों आलम बन गए पढ़ गए माई दुनिया को चले गई जिसने ख्वाब में उसने देखे वे बुजुर्ग जरा आलम बनया माई ख्वाब में मुलाकात हुई तो पूछे कि अल्लाह ने बर्ताव कियो तो माई कह लगी वाह एक रोटी कम आ गई जड़ी मैं तीना मतलब इलम पढ़ के दौरान खिलाई तो उसकी वसात ना एक कम ही ऐसा है तो इस वजह गुजारिश मारी ये होगा कि दीन की तरफ हम अपना बरादरी का बचाना ज्यादा से ज्यादा लेगा वहाँ जी इफ्स कुरान करावा आलम बनावा रिजक को अल्लाह मालिक है जी। एक रोटी वाला भी बन जाता है पांच खाने वाला भी सही आ जाता है इस वास्ते
ज्यादा तो ज्यादा कोशिश है शायद मिना इन्हें ही गल सारी इंटरव्यू सुने बड़ी खुशी हुई कि इन्होंने अपना काबरीन के बारे दसे जी 400 बच्चा दाफस बनाया 400 ना तुम जरब दो ना कितना बंदा ही सिफारिश करेगा अपना वालदेन की तो करें ही करें ना तो जिन्हों पर जहनम वाजिब होगा जी उन्हें 400 कितना की सिफारिश आखिर करेगा देखो ना अल्लाह अपना फजल नाल और भी गुंजाइश दे दिया तो अल्लाह कदर है कदर और गुंजाइश दे दिया कि बाकियों की भी बख्शिश के जरिए वे बन जाए और फरमाया कि हाफिज़े कुरान का सिर ऊपर क़यामत के दिन वो ताज सजा गो कि देखने वाला हैरान हो जाएगा और पूछेगा लोग कि जो ताज कोई नबी है जो अल्लाह मुकर्रबीन बिच्चू है कोई फिर फरमाया जाएगा जो हाफिज़े कुरान को बालद है यो आपसे कुरान का भारत में अल्लाह ताला एजाज देगा रिजवी साहब गल जुबान का भारत कर रहा था सब तो बेहतरीन चीज़ यही है कि हम इलम सीखा दीन सीखा लेकिन अपनी बरादरी ना भी उजागर करना ना और करनी भी चाहिए हर बरादरी ना अपनी बरादरी ना उजागर करने को हक हासिल है वही तमना यो पूछू तो कि तम इत ज्यादा आया हर बुजुर्ग मियाँ आलमदीन साहब नंबरदार साहब जी तो उन्होंने ही मेरा वाले साहब को तलक बने ममन सिंह साहब को और उन्होंने जिसने कह दिया साई और थारा जो सुसर है बुजुर्ग ने कह मैं बच्ची दे छुड़ी है सबब बने बरादरी सबब बनी थारी दूसरी शादी जो है हमारे वजूद जिस तरह आई ये है कि इन बुजुर्गों का कम था ये एक नजर में दुआ ने देखने था जो सलाहियत बारे अंदर पैदा होनी चाहिए और अल्लाह शुक्र है कि बुजुर्गों तो बाद आज तक हमने किसी हद तक बाल रखे भावे हम 100% नहीं रख सकता लेकिन हम गुजरा आव जा बैसा इन्होंने को पुछा हाल पुछा सपोर्ट करा जो हो सकता जो इन्हों को हो सकता बारे नाल करें मतलब दुख दर्द हम बढ़ा आपस भी एक दुआ नाल हूँ कल ही ताया पतू चले देख के मैं बड़ो हैरान हो कि पहले नहीं वह जगह थी फिर माई साहब ने भी गल सुनाई इन्होंने भी सुनाई माड़ो तो बदलो हो गए चलो अच्छा हो गए जिरगा जी फैसलो हो गए अल्हम्दुलिल्लाह इस ऊपर मैं बड़ा शुक्र अदा किया अल्लाह ताला को गोजरी जबान का तुसा दी गए मेनू पूरी समझ आउनी है लगी भी इतनी मुश्किल कोई नहीं मुश्किल नहीं है आसान है पंजाबी नाल असल बोलन नाल पंजाबी और असल बोलन नाल है उर्दू गोजरी है मिक्स है तकरीबन जी जी देखो मेरा बोलने प्रॉब्लम है थोड़ा ये गल है बुजुर्ग मेरा नानी जान लाहौर चले गया था पहले जाता रहे कश्मीर भी आ जाए था बासपुरी भी बुजुर्ग हमारा मौलाना सबुद्दीन साहब साहब जो लाहौर ही काम किया उन्होंने सारी जिंदगी लाहौर ही रहा फिर तदफीन भी उसी जगह हुई मामी भी उसी जगह तदफीन हुई नानी अम्मी चूंकि ज्यादा लाहौर रहे था लेकिन नानी अम्मी गोजरी के अलावा कुछ बन नहीं था बोले चाहे कोई उर्दू वालों आ जाए पश्तो वालों आ जाए फारसी वालों कोई भी वो नानी ने अपनी जबान रखनी है तो हम निका निका वहाँ से जिदा गया था हम नानी जिनी जबान अपना भी नहीं भूली फिर हम जारी रखी हुए और मैं रहता है अभी सही वही जबान बोलता रहा तब कोई आपका रावला कोट हो गया फार्मर कोटा हो गया बासपुर हो गया बाग खास कर गया हो गया मुसफराबाद हो गया इसने भी तो अक्सरियत और गोजरी बोली बहुत गोजरी बोली है मारा आबादपुर इलाका बहुत ज्यादा है आ जाकर ना जिला पेम्बर और जिला मीरपुर है इसने भी कम बोली जानी है तो बाकी जिले में बहुत कश्मीर में तो बोलने गोजरी ने असल फार्मर कोटा में गया उत्थे ने जो बसनीक लोग शेख बरादरी ने फैसल राठौर और सारे ये भी गोजरी बोल रहे बैठा है तब गोजरी घर ही बोलेगा आन जान बोलता रहेगा तब माशरा को असर है माशरा का अंदर जाकर होती रहेगी हम जनेर साहब को शुक्रिया अदा करूंगा जुनेद साहब ने तो साड़ी तबसत न मनीर रिजवी साहब का भी शुक्रिया अदा करूँगा कि इन्होंने तबसत न जुनेद साहब ने मुलाकात हुई और जवेद जुनेद साहब तबसत न हमने अपनी गल भी अगर पहुँचाई यह भी सारो अल्लाह ताला तुम सब जजाए खैर था फरमाए बहुत बहुत शुक्रिया थारो जी बाकी गलां की सारियां कि तुम ये मकान ने हवाले ने बाई छोड़ो मस्जिद ने हवाले ने बाई छोड़ो मस्जिद अपनाई मस्जिद जिसने आया तो इतना कोई तकरीबन 9 फुट ठीक है फिर उसे अपग्रेड किया
चलो आखिरी गल बाई शुरू फिर वीडियो काम करने के जी पकड़ी है सोनी ये वाल साहब चू अगे सोनी तुसें विरासत दी लभी है नंबरदारी विच ये नंबरदारी पग है खानदानी चली रही साड़ी रवायत भी है बकरवाल कबीला है ये ज्यादातर पग बंदे होने तो खैर आने वाली नस्ल कोई चुननी जा रही है ये जरा मिगी तो विरासत ली है नंबरदारी भी ली है पग ठीक है तो अल्लाह ताला ने करम नवाजी है कि इसलिए क्योंकि नंबरदारी भी ठीक जा रही है अल्लाह करा दे वाल साहब ने इंशाल्लाह नक्शे कदम पर इस वक्त तक जिंदगी गुजारी है अल्लाह दुआ है कि आइंदा ही जिंदगी भी जिया उन्होंने नक्शे कदम तुसें ही असा अज दस्या बकरवाला ना डेरा इत्थै गड़ियाठिया ने मुकाम पर बंगड़ीला दस्याल ने मुकाम पर गै असा दुआ करने कि अल्लाह पाक सोनी नंबरदारी है जी उसी कायम रखे कि असा इंसाफ ने फैसले करो कि इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलसा एक नवी वीडियो नाल उस वेले तक जिया गफूर की कैमरा मैन असा ने पाई एसन होड़ी दियो इजाजत अल्लाह रसूल ने वाले।